ओडिशा के कटक में दो समुदायों के बीच हिंसक झड़प। मूर्ति विसर्जन को लेकर शुक्रवार को भड़की थी हिंसा। उपद्रवियों ने गाड़ियों में लगा दी थी आग। पुलिस ने किया लाठीचार्ज। कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद एक्शन में है सरकार। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने राज्यों के अधिकारियों के साथ बैठक की है। महाराष्ट्र में कोल्ड ड्रिप सिरप पर पाबंदी। उत्तर भारत के कई राज्यों में कुदरत का कहर। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में लैंडस्लाइड। राज्य में 20 लोगों की जान गई। बिहार में बारिश के चलते 10 लोगों की मौत। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।